हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल बी होम मेकर। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ काढ़े की रेसिपी, जिसके लिए मैंने लिया है कुटी अदरक, अजवाइन, 2 इलायची, 4 लौंग, 2.5 काली मिर्च। 2.5 काली मिर्च इसलिए लिए है क्योंकि किसी भी औषधि में अगर हम 2.5 काली मिर्च डालते हैं तो उसका असर ज़्यादा होता है, ऐसा मेरी दादी बोलती थी। और ये है तुलसी के सूखे हुए लकड़ी, और ये है नमक। इतनी सारी चीज़ों का यूज़ करके हम बनाएंगे काढ़ा। और मीठा बनाने के लिए हम डालेंगे उसमें गुड़। ठीक है, चीनी की जगह गुड़ ज़्यादा फायदेमंद होता है और काढ़े में स्वादिष्ट भी लगता है। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। काढ़े के लिए सबसे पहले हम लेंगे एक भगोने में पानी। जब वो खौलने लगे तो उसमें हम डालेंगे अदरक। इसमें हमने इलायची कूट के डाली है और काली मिर्च और लौंग को कूट के डाला है। उसके बाद हमने डाला है तने को, जो हमने तुलसी की पत्ती तुलसी के पेड़ की ली थी। और उसके बाद हम डालेंगे कुटी हुई अदरक। सारी कुटी हुई अदरक डाल देंगे और ये जो तुलसी की पत्ती है पूरा हम इसमें डाल देंगे और इसको हम पकने देंगे। पहले पूरा फुल वॉल्यूम में पका लेंगे, फिर उसके बाद हम गैस को थोड़ा सा स्लो कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन। अजवाइन डालने के बाद पकाएंगे इसको सही से, थोड़ा सा और पक जाए तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। ठीक है, नमक डालने से क्या होगा, ये गले को साफ़ भी करता है और गुड़ का जो बैलेंस होता है, गुड़ और नमक का, और जितना जो कड़वाहट होती है वो सारा बैलेंस इससे बराबर हो जाता है अगर हम इसमें गुड़ और नमक डालते हैं। ठीक है, तो ये काढ़ा स्वादिष्ट हो जाता है। जितना इसमें लौंग, काली मिर्च और इसकी कड़वाहट ज़्यादा नहीं पता चलती है, और ये फ़ायदेमंद भी होता है। अब हम इस गैस को धीमा करके इसमें हम गुड़ डाल देंगे जब सारी चीज़ें पक जाएं सही से। ठीक है, अब हमने इसमें गुड़ डाल दिया। अब इसको हम धीरे धीरे डाल के धीरे धीरे पकाएंगे, चलाएंगे जब तक कि गुड़ पिघल ना जाए। इसको धीरे धीरे चलाते रहेंगे। धीरे धीरे चलाने के बाद ये अच्छे से पक जाएगा। जब ये एकदम गाढ़ा हो जाए, जितना हमने पानी रखा है उसका 1/3 बचे, तब समझ लेना चाहिए काढ़ा बन गया है। अब हम इसको गैस बंद कर देंगे और एक ग्लास में इसको छान लेंगे। अब ये रेडी है हमारा काढ़ा। ये खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें।